মঙলবাৰে বিয়লি নতুন দিল্লীত অমিত শ্বাহে সংবাদমেলত আগবঢ়োৱা বক্তব্যক কেন্দ্ৰ কৰি সমগ্ৰ দেশজুৰি প্ৰতিক্ৰিয়াৰ সৃষ্টি হৈছে। অমিত শ্বাহে কিহৰ ভিত্তিত এনেধৰণৰ বক্তব্য উত্থাপন কৰিলে বুলিও বিভিন্নজনে প্ৰশ্ন উত্থাপন কৰিছে। উল্লেখযোগ্য যে অমিত শ্বাহে কৈছিল খচৰাৰ পৰা বাদ পৰা 40 লাখ লোকেই সন্দেহযুক্ত নাগৰিক। চৰ্চা এয়েহে কি 40 লাখ ভাৰতীয় নাগৰিকক অবৈধ ঘোষিত কৰি দিয়া গয়া, জবকি বাস্তৱিকতা অলগ হয়। NRC কে অন্দৰ সে জো নামক হটাইয়া গয়া হে ও নাম ভাৰতীয় নাগৰিক নাই হে এছি প্ৰাথমিক যাঞ্চ কৰনে কে বাদ হটাইয়া গয়া হে। তো জো নাম হটে হে ও ঘুসপেটিয়ে হে অর ইস পর অভি অবজেকশন লেকর ইনকি শুনওয়াই হোনা বাকি হে। অমিত শ্বাহৰ বক্তব্য কেন্দ্ৰ কৰি ব্যাপক প্ৰতিক্ৰিয়া। খচৰাত নাম নথকা 40 লাখ লোক কেনেকৈ বিদেশী হ'ল? অমিত শ্বাহে এইবোৰ কি কৈছে? Shri Amit Shah is most unfortunate, for the lack of a better word. He has declared those 40 lakh people whose names have not appeared in the draft national citizenship register as Bangladeshi infiltrators. On what basis, on what empirical evidence has the Bharatiya Janata Party president reached this conclusion even while the process is on? And he repeatedly said the process is on, that all these 40 lakh people are Bangladeshi infiltrators. ये बात तो अमित शाह जी को ये बतानी चाहिए कि वो सही हैं, उनके गृहमंत्री सही हैं, उनके गृहमंत्री भी कहते हैं और ड्राफ्ट कानून भी कह NRC भी कह इसका प्रोविजन करती है कि इस सेकंड और फाइनल ड्राफ्ट लिस्ट के बाद भी जो अपील करेंगे NRC सेवा केंद्रों पर उस पर विचार होगा और उनमें जो नाम जो भी लॉजिस्टिक की आवश्यकता होगी यदि वो सही पाए जाते तो वो नाम जुड़ेंगे और उसके बाद फिर एपिलेट ट्रिब्यूनल है वहाँ जो निर्णय होगा वो फाइनल निर्णय होगा। ये गृहमंत्री जी का कथन है और अमित शाह जी कहते हैं नहीं, जो नाम आ गए हैं ये सब लोग जो है इनको सब बाहर निकाला जाए या इनको लेकर के उनकी स्टैंड ये है कि ये सब इलीगल माइग्रेंट हैं। तो ये जो कंट्रडिक्शन है हमारी स्टैंड में कहीं नहीं, हमारी तो बिल्कुल साफ स्टैंड है। কিন্তু তাৎপর্যপূর্ণভাবে নতুন দিল্লীস্থিত বিজেপির কেন্দ্রীয় নেতৃত্বই অমিত শাহর সুরতেই সুর মিলাই বক্তব্য আগবাইছে। তেওঁলোকে সমগ্র দেশজুড়ি এটা ধারণা দিব বিচাৰিছে যে NRCৰ অন্তিম খসড়ার পৰা বাদ পৰা 40 লাখ লোকেই বিদেশী। এই লোকসকলৰ মাজত যে অসমীয়া তথা ভাৰতীয় নাগৰিকো আছে সেই কথাটো কোৱাৰ পৰা বিৰত আছে এওঁলোক। বিজেপিয়ে প্ৰচাৰ চলাইছে 40 লাখ লোকেই বিদেশী। এই 40 লাখৰ সপক্ষে মাত মতাসকলৰ বিৰুদ্ধে বিজেপি নেতা সৰব। বাংলাদেশী ঘুষ বৈটিয়ো কে সাথ কংগ্ৰেছ কি পাৰ্টী কা দিল আৰু ৰাহুল গান্ধী কা দিল দো ধড়ক ৰহী হে। জিছ প্ৰকাৰ মমতা বেনাৰ্জী, সমাজবাদী পাৰ্টী, ৰাষ্ট্ৰীয় জনতা দল, ये सब लोग एक ही भाषा में बोल रहे हैं कि वो चाहते हैं असम में घुसपैठ बने रहें और जो असमीज हैं, जो भारत की, जो मूल भारत के निवासी हैं, उनके हकों को बलि चढ़ाया जाए और जो अपने वोट बैंक के लिए, अपने वोट बैंक को बचाने के लिए वो चाहते हैं इस प्रकार घुसपैठियों को घुसपैठियों का उनको बनाए रखना चाहिए। কিন্তু এইখিনি সময়তেই লালু প্ৰসাদ যাদৱৰ নেতৃত্বাধীন ৰাষ্ট্ৰীয় জনতা দলৰ নেতৃত্বই ভিন্ন বক্তব্য আগবঢ়াইছে। RJDৰ মতে NRCৰ প্ৰক্ৰিয়াটোত হৃদয়হীন হোৱাটো উচিত হোৱা নাই। RCৰ ঐতিহাসিকতা কো দেখিয়ে তো ৰাজীৱজী ৱালে কোৰ্ট কে বাদ সুপ্ৰিম কোৰ্ট মাননীয় সৰ্বোচ্চ ন্যায়ালয় NRC হাৰ্টলেছ এক্সাৰচাইজ নাই হোৱনি থি, हृदय विहीन एक्सरसाइज नहीं होनी थी। आज जो NRC की एक्सरसाइज हुई है, कई हमारे पास टेस्टिमोनीज आ रही हैं, परिवार के 2 सदस्य नागरिक हैं, 3 नागरिक नहीं हैं। ये हम कहाँ जा रहे हैं? छोटा नागपुर 20th सेंचुरी में, 19th सेंचुरी में लोग ले जाए गए थे, आज वो नागरिक नहीं है। हमारा सिर्फ
मैं समझता हूँ ममता जी ने जो बात इंगित की है कि इस तरह की कोई भी चीज़ लाल फीताशाही में सीमित ना हो, अन्यथा ये इस तरह की चीज़ें बॉर्डर क्रॉस करती हैं। लोग जब इतने एंग्जाइटी में होंगे क्या करेंगे, होमलेसनेस होने की फीलिंग। मैं समझता हूँ हम तमाम लोगों को अपने नज़रिए से, जाति नज़रिए से, निजी दायरे में सोचेंगे तो शायद NRC पे हम अलग दृष्टिकोण लें। अमित शाहर वक्तव्य आजमल हतबाक, राजनाथ सिंह और अमित शाहर वक्तव्य पृथक। इसी पे हमको ऑब्जेक्शन है और जमीन से आसमान तक ऑब्जेक्शन है कि ये बहुत गलत बात है कि जब होम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि हमारी पार्टी का कोई इंटरवेंस नहीं है, सुप्रीम कोर्ट अपनी निगरानी में पूरा का पूरा करा रही है, असम के चीफ मिनिस्टर साहब भी कह रहे हैं कि हमारी पार्टी का कोई इंटरवेंस नहीं है, जितेंद्र सिंह साहब जो PMO के इंचार्ज हैं वो भी कह रहे हैं कि हमारी पार्टी का इंटरवेंस नहीं है। जब तक हम लोग इत्मीनान था कि रिपोर्ट आएगा तो उसके अंदर इंसाफ होगा, लेकिन जैसे ही कल अमित शाह जी ने कह दिया कि हमारी हिम्मत थी, हमारी पार्टी ने, हमारे लोगों ने ये काम करके दिखा दिया, तो इसका मतलब 100% उनका इंटरवेंस चल रहा था। और इसी वजह से मेरे हिसाब से ज़्यादा 7.5-10 लाख लोग आते, लेकिन 40 लाख लोग पहुँचे हैं वो अमित शाह जी के आशीर्वाद से पहुँचे। NRCক কেন্দ্র কৰি সমগ্র দেশত রাজনীতি চলিছে, ভোট বেঙ্কর রাজনীতি করেছে বিভিন্ন দলে। ব্যুরো রিপোর্ট, DYT 65।